डिजिटेक कंपनी का ट्राइपॉड है प्लस सेल्फी स्टिक, दोनों इसे बोल सकते हो। तो इसका आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यू। खोल के देखते हैं। फ्रेंड्स, इसके अंदर रिमोट है, वो भी होता है, इधर से इधर घूम रहा है। ये ओपन हो गया फ्रेंड्स, और इसे थोड़ी देर दबा के रखना होगा तो ये ऑफ भी हो जाएगा। हो गया ऑफ। थोड़ी देर दबा के रखोगे तो ऑन हो जाएगा, थोड़ी देर दबा के रखोगे तो ये ऑफ हो जाएगा।